Assalamu alaikum. I am Professor Dr. Azam Khan, Dean of Medicine Allied and Chairman Department of Pediatrics. तो आज हम एक बात आप सबसे शेयर करना चाहता हूँ कि एक रात एक मैंने पेशेंट देखा है जिसको खांसी थी और वो कई महीनों से खांसी का इलाज करा रहे थे डिफरेंट डॉक्टर साहब से, लेकिन अभी तक वो ठीक नहीं हो रहा था। खैर उसकी रिपोर्ट्स और सारी चीज़ें देखने के बाद हम इस नतीजे पे पहुँचे हैं कि उसको एक हैबिट कफ है जिसको साइकोजेनिक कफ भी कहते हैं, लेकिन आजकल नया नाम उसका हमने मेडिकल में रखा हुआ है टिक कफ या सोमैटिक कफ। अच्छा, ये होती क्या है? आमतौर पे बच्चे को स्टार्ट तो ये खांसी से लेती है, लेकिन फिर बाद में ये खांसी लिंगर ऑन हो जाती है और वो उसकी आदत का हिस्सा बन जाती है और ये एकदम हार्श किस्म की लाउड और बार्किंग सी और स्पाज्मोटिक सी इस तरह का कफ आती है। और इसकी पहचान ये है कि ये जब ये बच्चा क्लिनिक में होगा या किसी के अटेंशन में होगा तो कफ ये बढ़ जाती है, और जब अकेला होता है या नींद में होता है कफ बिल्कुल ठीक रहती है इसकी। और बाकी उसके अगर हम टेस्ट देखेंगे या उसकी हेल्थ देखेंगे तो वो सारी की सारी बिल्कुल ठीक होगी, टेस्ट भी नॉर्मल होंगे और हेल्दी बच्चा होगा। तो इस तरह के मरीज़ों का जो इलाज होता है वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट इस किस्म का होता है कि ये क्योंकि आदत बन चुकी होती है, तो इसमें ये है कि आप बच्चों पे उनकी जो खांसी पे ज़्यादा माँ बाप जो है परेशान ना हो, और जब वो खांसी करे तो एकदम ये भी नर्वस ना हो जाएं और बच्चे को रीअश्योर्स करें कि बेटा आप बिल्कुल ठीक हो जाओगे और थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो वक्त के साथ साथ और चंद एक एक्सरसाइज होती है जो फिजियोथेरापिस्ट बताते हैं, ये खांसी जो है वो ठीक हो जाती है।